हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ रहे हैं क्लास 6 ए पैक्ट विद द सन बुक से पहला लेसन जिसका नाम है ए टेल ऑफ टू बर्ड्स। तो इस स्टोरी में एक बर्ड और उसके दो छोटे बच्चे हैं जो एक जंगल में रहा करते थे और एक तूफान आता है जिसमें उनकी माँ मर जाती है और दोनों छोटे बच्चे सेपरेट हो जाते हैं और अलग अलग दोनों बड़े होते हैं। तो आइए अब अपनी स्टोरी हम शुरू करते हैं। There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. They had a nest in a tall, shady tree, and there the mother bird took care of her little ones day and night. एक बार एक पक्षी होती है, उसके दो छोटे छोटे बेबी होते हैं और वो एक फॉरेस्ट के अंदर एक ऊंचे और छायादार पेड़ पर एक नेस्ट के अंदर रहते हैं। मदर बर्ड अपने दोनों बच्चों का दिन और रात बहुत अच्छे से ख्याल रखती है। One day there was a big storm. There was thunder, lightning and rain, and the wind blew down many trees. The tall tree in which the birds lived also came down. A big heavy branch hit the nest and killed the bird. Fortunately, the baby birds, the strong winds blew them away to the other side of the forest. One of them came down near a cave of a gang of robbers lived. Other landed outside a ऋषि's आश्रम a little distance away. तो एक बार एक बड़ा भयंकर तूफान आता है, चारों तरफ बिजली कड़कड़ाती है, बारिश बहुत तेज होती है, हवा जोरों से चलती है और उस हवा में बहुत सारे पेड़ गिर जाते हैं। जिस पेड़ पर वो पक्षी रहा करते थे वो पेड़ भी गिर जाता है और एक ब्रांच के गिरने की वजह से वो मदर बर्ड मर जाती है। लेकिन वो दोनों छोटे बेबी बच जाते हैं। तेज हवा उन दोनों को उड़ाकर ले जाती है और एक को पहुंचा देती है एक केव के पास जिसके अंदर लुटेरों का एक ग्रुप रहता था और दूसरे को एक ऋषि के आश्रम के पास जो थोड़ी ही दूर पर रहा करता था। डेज पास्ड एंड द बेबी बर्ड्स बिकेम बिग बर्ड्स। वन डे द किंग ऑफ द कंट्री केम टू द फॉरेस्ट टू हंट. He saw a deer and rode after it. It ran deep into the forest followed by the king. Soon the king lost his way and didn't know where he was. तो समय बीता और वो दोनों बच्चे बड़ी बर्ड्स बन गए। एक दिन उस देश का राजा शिकार करने के लिए उस जंगल में आया और एक डियर को उसने देखा और डियर के पीछे पीछे वो गहरे जंगल में पहुंच गया और वहां वो राजा रास्ता भूल गया, उसे पता नहीं था कि वो कहाँ है। He rode on for a long time till he came to the other side of the forest. Very tired by now, he got off his horse and sat down under a tree that stood near a cave. Suddenly, he heard a voice cry out, "Quick, hurry up! There's someone under the tree. Come and take his jewels and his horse. Hurry, or else he will slip away." The king was amazed. He looked up and saw a big brown bird on the tree under which he was sitting. He also heard faint noises issuing from the cave. He quickly got on horse and rode away as fast as he could. तो राजा बहुत समय तक अपने घोड़े पर इधर उधर घूमता रहा, फॉरेस्ट की एक साइड से दूसरी साइड तक जाता रहा। तो जल्दी वो थक गया और एक पेड़ के नीचे एक केव के पास वो अपने घोड़े से उतरा और आराम करने लगा। इतने में उसे आवाज सुनाई दी। कोई बोल रहा था, जल्दी करो, उठो, इस पेड़ के नीचे कोई आदमी है, उसका सामान, उसके गहने, उसका घोड़ा ले लो, जल्दी करो नहीं तो वो भाग जाएगा। राजा ने ऊपर देखा तो उसे एक ब्राउन कलर का बड़ा सा पक्षी बैठा दिखाई दिया जो ये सब बोल रहा था और इतने में उसे उस केव के अंदर से किसी के आने की आहट महसूस हुई। तो राजा जितनी जल्दी हो सके खड़ा हुआ, अपने घोड़े पर बैठा और वहां से तुरंत निकल गया। Soon he came to a clearing which looked like ashram. It was the Rishi's ashram. The king tied his horse to a tree and sat down in its shade. Suddenly he heard a gentle voice announce, "Welcome to the ashram. Sir, please go inside and rest. The Rishi will be back soon. There's some cold water in the pot. Please make yourself comfortable."
The king looked up and saw a big brown bird in the tree. He was amazed. This looked like the other bird outside the cave, he said himself loudly. तो किंग चलते हुए एक साफ सुथरी जगह पर पहुंचा जो एक आश्रम जैसी लगती थी। वो एक ऋषि का आश्रम था। किंग ने वहां पेड़ के पास अपना घोड़ा बांधा, उस पेड़ के नीचे आराम करने लगा। इतने में उसे फिर एक आवाज सुनाई दी, लेकिन ये आवाज बड़ी जेंटल थी। आवाज थी कि आश्रम में आपका स्वागत है, कि सर प्लीज आश्रम के अंदर चले जाइए और वहां आराम कीजिए। ऋषि कुछ ही देर में वापस आ जाएंगे और मटके में ठंडा पानी है, उसको पीजिए और अपने आप को कंफर्टेबल महसूस कीजिए। किंग ने चारों तरफ देखा तो उसे फिर से एक ब्राउन कलर की बड़ी बर्ड दिखाई दी और वो अमेज था, आश्चर्यचकित था, और उसने अपने आप से कहा कि ये तो बिल्कुल उस बर्ड के जैसी दिखती है जो उसे केव के बाहर दिखी थी। You are right, sir, answered the bird. He is my brother, but he has made friends with robbers. He now talk as they do. He doesn't talk to me anymore. Just then, the rishi entered the ashram. तो बर्ड ने कहा कि आप सही कह रहे हो, वो बर्ड मेरा भाई है और उसने रॉबर्स के साथ दोस्ती कर ली और वो वैसा ही बोलता है जैसे रॉबर्स बात करते हैं और वो मुझसे भी बात नहीं करता है। इतने में ही वो ऋषि आश्रम में आ गए। Welcome, sir, he said to the king. Please come inside and make yourself at home. You look tired. Rest for a while. Then you can share my food. ऋषि ने राजा को वेलकम किया और उनको अंदर आकर आराम करने के लिए बोला और कहा कि आप थके हुए लगते हो, अभी आप आराम करो, उसके बाद आप मेरे साथ मेरा फूड शेयर करना। The king told the rishi the story of two birds and how each had behaved so differently, though they looked so alike. The forest is full of surprise, he said. राजा ने ऋषि को दोनों पक्षियों के बारे में बताया और कहा कि ये दोनों एक जैसा दिखते हुए कितने डिफरेंट, और कहता है कि फॉरेस्ट सरप्राइजेस से भरा हुआ है। The holy man smiled and said, after all, one is known by the company one keeps. The bird has always heard the talk of robbers. He imitates them and talks about robbing people. This one has repeated what he has always heard. He welcomed people to the ashram. Now come inside and rest. I will tell you more about this place and these birds. तो उस अच्छे ऋषि ने राजा को बताया कि हर कोई जिस माहौल में रहता है उसी के हिसाब से जाना जाता है, और कहता है कि जो बर्ड रॉबर्स के साथ रहा वो उन्हीं की बातों को रिपीट करता है और हमेशा दूसरे लोगों को लूटने की बातें करता है, और जो बर्ड ऋषि के पास है वो लोगों को हमेशा आश्रम में वेलकम करता है। और आगे ऋषि ने राजा को अंदर आने और रेस्ट करने के लिए कहा और कहा कि आप अंदर आओगे तो मैं आपको और भी इन बर्ड्स के बारे में बताऊंगा। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि अगर हम अच्छे लोगों की संगति में रहेंगे तो हम अच्छी बातें सीखेंगे, और अगर हम बुरे लोगों के साथ रहेंगे तो बुरी बातें ही हमें सीखने को मिलेंगी। जैसा कि वो बुरा बर्ड था, राजा वहां से तुरंत भाग गया, लेकिन इस अच्छे बर्ड के पास राजा ने रुकने का फैसला किया। तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आप अपनी बुक जरूर पढ़िए ताकि आपकी वोकेबलरी और इंग्लिश अच्छी होती रहे।